So today in the issue in development economics, first we will discuss the remaining part of the Malthusian theory, and then we will discuss the Schumpeter theory of economic growth. Remaining part of the Malthusian theory, and Malthusian theory आपने पहले थोड़ा सा पढ़ा था और आज उसका जो remaining part है वो हम पढ़ेंगे. Role of production and distribution. Malthus regarded production and distribution as the two grand element of wealth. And production and distribution, two grand element of wealth. If they are combined in right proportion, e.g. production or distribution, if they are combined in right proportion, they can increase the wealth of the country in short time. But if they are taken separately, when distribution or production go separately, are combined in a due proportion, they may take many years to increase wealth. अगर इनको ड्यू प्रोपोर्शन में या कंबाइन न करें या अलाइदा अलाइदा कर दे, देन इट विल टेक सो मेनी इयर्स टू इंक्रीज वेल्थ. कहते हैं उसके अपोजिट अगर दे आर राइट प्रोपोर्शन पे हो तो दे कैन इंक्रीज वेल्थ सून. सो मल्टीज एम्फेसाइजेस मैक्सिमाइज प्रोडक्शन एंड ऑप्टिमम एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज फॉर इंक्रीजिंग वेल्थ. यानी उसकी थ्योरी जो है ना, दैट इज stress on maximizing production and optimal any maximum allocation of the available resources in the country in order to increase the wealth. Factors in economic development. According to Malthus, the size of potential national product depend upon land, labor, capital, organization. You know, these are the four factors of production. So according to him, the potential national output, yani if you want to increase more output, you get more output, more potential, they depend upon these four things: land, labor, capital, and organization. When these four factors of production are employed in a right proportion, they maximize production in two major sector, agriculture, industry. अगर इनको राइट प्रोपोर्शन में किया जाए, सो देन यू आर इन अ पोजिशन टू मैक्सिमाइज प्रोडक्शन बोथ इन एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रियल सेक्टर्स. अच्छा, प्रोसेस ऑफ कैपिटल एकुमुलेशन, राइट? ऑफ ऑल द फैक्टर, इट इज द एकुमुलेशन ऑफ कैपिटल which is the most important determinants of economics development. Of all the factors, it is the accumulation of capital, formation of capital, which is the most important determinants of the economic development. Economic development ke liye capital accumulation bahut zaruri hai. Uske mutabik the sources of capital accumulation is the higher profits. उसके मुताबिक अगर कैपिटल एक्युमुलेशन बड़ा ना हो, द प्रॉफिट शुड बी हायर. प्रॉफिट कम्स फ्रॉम द सेविंग ऑफ कैपिटलिस्ट बिकॉज वर्कर्स आर टू पुअर टू सेव. अकॉर्डिंग टू हिम, हियर हु इज दिस नूर खान, ही इज क्रिएटिंग डिस्टर्बेंस. इफ द कैपिटलिस्ट हैव सेव मोर एंड कंज्यूम लेस, ऑन profits come from the savings of the capitalist because workers are too poor to save. If capitalists save more and consume less on consumer goods in order to larger profit, economic growth will be achieved. Kehte hai capitalist agar save zyada kare aur consume kam kar de, so they are in a position to get more profit. And if the profit is increasing, if the profit is more, then the economic growth will be achieved at the desirable level. Deficiency of effective demand. ये effective demand को आप समझ जाते हैं क्या है effective demand? उस दिन भी हम discuss किए थे. What is effective demand? समझे आप कि देख लिया कुछ?
What is effective demand? You are listening to me? सुन रहे हो? Yes sir. बेटा ये effective demand का समझते हो कि नहीं समझते हो? सर मतलब रिसोर्सेज आपके पास इतने ना हो कि आपके डिमांड्स पूरे कर सके. नहीं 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 बेटा, वो इफ यू रिमेम्बर क्लासिकल इकोनॉमिस्ट वर बिलीविंग दैट सप्लाई क्रिएट्स इज ओन डिमांड, सेविंग इज इक्वल टू इन्वेस्टमेंट, देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ ओवर प्रोडक्शन, राइट, एंड देयर इज नो क्वेश्चन ऑन एम्प्लॉयमेंट. वो उनका ये थ्योरी था, याद है आपको? ये हमने पढ़े हैं ना? यस सर, यस सर. उनका थ्योरी था कि मार्जिना हर एक सप्लाई जो है उसका डिमांड है, वट एवर सेविंग जो है ना वो यानी लोगों के पास रह नहीं जाता है, उसको इन्वेस्टमेंट किया जाता है. ये उनके चंद पोस्टुलेशन थे, याद है? सप्लाई क्रिएट्स ऑन डिमांड, सेविंग इज इन्वेस्टमेंट, देयर इज नो क्वेश्चन ओवर प्रोडक्शन. ओवर प्रोडक्शन का मकसद है कि मार्केट में कोई चीज नहीं रह जाएगा, लोग जो है ना इसको परचेज करके ले जाएंगे. जब प्रोडक्शन ज्यादा ले जाएंगे, मोर प्रोडक्शन होगा, वही लोग उसमें इंगेज होगा, सो देन देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इन द कंट्री. ठीक है ना? ये उनका था, याद है? लेकिन व्हेन द केन्जियन एनालिसिस Keynesian analysis of income, output and employment कहता है, Keynesian कहता है उसके बाद जो है कि aggregate income and employment are determined by level of the aggregate demand. Country की जो aggregate income है, जो employment है, वो determine करता है by level of aggregate demand. और aggregate demand से उसका मकसद ये है कि ना, यानी effective demand से मकसद ये है कि refers to the consumer who are not only interested but willing to spend the money, yani wo apne paise in cheezon pe kharch kar rahe hain, they are buying the things. Ye wo keh raha hai ki just do not suppose it, jis tarah classical theory kehta tha ki ye this is ki over production hota nahi, whatever producing wo unki postulation the, that is taken away from the market. ठीक है ना? सप्लाई क्रिएट्स ऑन डिमांड, जहाँ सप्लाई होगा उसका डिमांड भी वहाँ होगा, सेविंग. लेकिन ये कहता है इट्स नॉट नेसेसरी, इट इज डिपेंड अपॉन द इफेक्टिव डिमांड. और इफेक्टिव डिमांड ये है कि कंज्यूमर हु आर नॉट ओनली इंटरेस्टेड, खाली इंटरेस्टेड नहीं होता है, एक्चुअली वो अपने पैसे को उनके पास जो आ रहा है दे आर स्पेंडिंग ऑन द गुड्स. सो व्हेन दे आर स्पेंडिंग ऑन द गुड्स दे विल परचेज मोर, इससे प्रोडक्शन ज्यादा होगा. एम्प्लॉयमेंट कहता है कि सबका एम्प्लॉयमेंट उनको मिल जाएगा. ठीक है, फिर ओवर प्रोडक्शन को, लेकिन इफेक्टिव डिमांड होना चाहिए. समझ गया? हाँ जी सर, इफेक्टिव डिमांड. समझ गया क्या मतलब? अच्छा, efficiency of effective demand. This view of Malthus is based on his denial of Say's law of market and belief in the deficiency of effective demand. Malthus is not agree with the Say's law. Then he says, like I said, he agree neither that there is a no over production. यानी ये उसके साथ, यानी उनका जो थ्योरी था उनके साथ और नो ओवर प्रोडक्शन पे ये रिजामंद नहीं था, नो एग्री था. ही सेज दैट द वर्कर हु रिसीव लेस देन द वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट, कहता है जो वर्कर इंगेज हैं इन द प्रोडक्शन ऑफ गुड आर सर्विसेज, दे आर रिसीविंग लेस द वैल्यू ऑफ द प्रोडक्ट. What is a country is producing, they are receiving, the laborers are receiving less than the value of the product. Agar ye ho, they cannot buy goods produced. To jo bhi jinne bhi cheezein produce kiya jata hai, wo khareed nahi sakte. Kyunki they are getting less than the value of the product. So there is a possibility, uske mutabik. So yani wo classical uska jo na unke mutabik uske against ja raha hai. Says like it. So there is a possibility of overproduction and glut of commodities in the market. यानी glut को समझो ना, जो excess, जो surplus, जो ज्यादा चीजें ना, तो वो कहता है कि so there is a possibility of overproduction and glut of commodities in the market due to the deficiency
ये डिफिशियंसी दो दवाएं है, डिफिशियंसी ऑफ इफेक्टिव डिमांड एंड अंडर कंजम्पशन। कहता है कि ये इफेक्टिव डिमांड के न होने डिफिशियंसी और अंडर कंजम्पशन। ये अंडर कंजम्पशन क्या है? ये पढ़ा है सर, मतलब इस्तेमाल कम हो जिस चीज की, बेटा लेस कंजम्पशन। नहीं नहीं यस यू आर राइट, लेकिन ये उस थ्योरी मतलब यू आर विलिंग टू बाय बट यू कांट परचेज इट। हां ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये पता है बेटा ये एक थ्योरी है ना। इफ यू रिमेंबर द बिजनेस साइकिल, राइट, बिजनेस साइकिल, देयर इज एक्सपेंशन, उसके बाद यू नो दैट गो टू द रीच टू द पीक, देन इट कंट्रक्शन स्टार्ट होता है, देन ये लास्ट पीरियड होता है ट्रो होता है। ठीक है, यही होता है ना, ये चार स्टेजेस है ना, याद है आपको बिजनेस साइकिल का। कहता है ये बिजनेस साइकिल में अप्स और डाउन आने के लिए, ये उस चीज तरफ इशारा कर रहा है। अप्स यानी एक्सपेंशन पीरियड हो गया, फिर पीक हो गया, कंट्रक्शन हो गया, ट्रो हो गया, खत्म हो गया, इन सब चीजें याद है। कहता है इन सब की वजह चंद थ्योरीज पर डिपेंड है। एक रिमेंबर, इफ यू रिमेंबर, क्लाइमेट और हार्वेस्ट थ्योरी, मुनाफली थ्योरी, मॉनेटरी थ्योरी, अंडर कंजम्पशन थ्योरी, वही आपकी बात है। अंडर कंजम्पशन थ्योरी यानी ये उन थ्योरी से वो करता है। ठीक है ना, ये डेवलपमेंट इकोनॉमिक इश्यूज एंड ये मोस्टली रिलेटेड है टू द माइक्रो के कॉन्सेप्ट से और मैक्रो के कॉन्सेप्ट से। ठीक है ना, तो इसमें ये कहता है कि ये इन एक तो इफेक्टिव डिमांड की डिफिशियंसी होगा, एक अंडर कंजम्पशन। अंडर कंजम्पशन मीन द परचेज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज एट ए लेवल लोअर देन देयर सप्लाई। कहता है वट एवर द सप्लाई इज देयर इन द कंट्री, द पीपल विल नॉट परचेज दोज गुड्स, राइट। और दूसरी तरफ यानी डिफिशियंसी डिमांड होगा तो कहते हैं ये इसकी वजह से होगा। ठीक है ना, कहते हैं इसी पे डिपेंड करता है ये अंडर कंजम्पशन एक थ्योरी। मैंने कहा ये बिजनेस साइकिल आपने पढ़ोगे, ये चार स्टेजेस थे, उनमें जो कभी अप आए कभी डाउन आता है, उनमें चार रीजन होते हैं, चार पांच रीजन होते थ्योरी ये होंगे पढ़ोगे, अंडर कंजम्पशन थ्योरी जो है ना, इन्वेस्टमेंट थ्योरी, मॉनेटरी थ्योरी और हार्वेस्ट थ्योरी और क्या साइकोलॉजिकल, हाँ साइकोलॉजिकल थ्योरी वगैरह वगैरह होते हैं, उसमें आपको शायद याद आएंगे अभी। ठीक है ना बेटा। अच्छा, इकोनॉमिक स्टेग्नेशन, सेकंड, राइस इन वेजेस डज नॉट इंक्रीज द इफेक्टिव डिमांड। ये कहता है राइस इन वेजेस अगर इंक्रीज करे, डू नॉट इंक्रीज द इफेक्टिव डिमांड बिकॉज वर्कर्स प्रेफर लेजर देन टू इंक्रीज कंजम्पशन। कहता है कि अगर ठीक है उनका वेजेस बढ़ गया, ये प्रेफर करेंगे लेजर को, लेजर का माना सुबह हमने डिस्कस किया था, बिकॉज प्रेफर लेजर देन टू इंक्रीज कंजम्पशन, सो देयर इज ए जर्नल ग्लट ऑफ कमोडिटीज। ग्लट के मतलब मैंने आपको बता दिया, देयर इज अ सरप्लस एक्सेस ऑफ मोर यानी मोर कमोडिटीज, एज अ रिजल्ट प्राइसेस विल फॉल, यानी मार्केट में बहुत से चीजें आएंगे, एक्सेस सप्लाई होगा, इज रिजल्ट ऑफ दिस प्राइसेस विल फॉल, प्राइस विल फॉल होगा, प्रॉफिट डिक्लाइन होगा, इन्वेस्टमेंट फॉल होगा, एंड बोथ द कैपिटल एकमुलेशन एंड एट द सेम टाइम मोटिवेट द एकमुलेशन आर अफेक्टेड एंड दिस सिचुएशन विल लीड टू इकोनॉमिक स्टेग्नेशन। कहता है ये फिर स्टार्ट इकोनॉमिक स्टेग्नेशन की तरफ जाता है। स्टेग्नेशन मीन नॉट मूविंग, नॉट ग्रोइंग, नॉट फ्लरिशिंग। कहता है ये चंद चीज़ होंगे कि प्राइसेस फॉल होंगे, प्रॉफिट, क्योंकि वो कह रहा है कि मेन चीज़ जो है ना वो प्रॉफिट की तरफ साथ है। ठीक है ना, कैपिटलिस्ट क्या, क्योंकि ये प्राइसेस कम होंगे तो दे आर नॉट इंटरेस्टेड टू गेट मोर प्रॉफिट, प्रॉफिट डिक्लाइन होगा, इन्वेस्टमेंट फॉल होगा, कैपिटल एक्युमुलेशन फॉल होगा और लोग ने वो इफेक्ट नहीं होगा, सो दिस विल लीड टू इकोनॉमिक स्टेग्नेशन। क्रिटिकल अप्रेजल ऑफ हिस्ट्री, ये तो उसके चंद पॉस्टुलेशन के थ्योरीज थे, आप उस पर जो क्रिटिकल अप्रेजल हो गया। ठीक है ना, तनकीद, अल्टो ही पॉइंटेड आउट द इम्पॉर्टेंस ऑफ इफेक्टिव डिमांड, यानी कहता है ठीक है इसने माल्थस ने इफेक्टिव डिमांड की अहमियत बताया है, इम्पॉर्टेंस ऑफ टेक्निकल प्रोग्रेस, कहता है अगर मुल्क में टेक्निकल प्रोग्रेस हो द कंट्री को कैन गो अहेड, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, डिस्ट्रीब्यूशन का अगर वेल्थ इक्वल हो, ठीक है ना, जो वेल्थ आ रहा है मुल्क में वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, इक्विटी वेल्थ, यानी हर एक आदमी के पास जा रहा है दौलत, सो देन दे आर इन ए पोजिशन टू बाई द गुड्स। अगर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो, चीज़ों कम, बाज़ लोगों के पैसे ज़्यादा जाएगा, बाज़ पास नहीं जाएगा, दे आर नॉट इन ए पोजिशन टू बाई द गुड्स एंड सर्विसज, इंटरनल एक्सटर्नल ट्रेड बढ़ रहे हो,
बहुत इंटरनल मार्केट भी अच्छा हो और एक्सटर्नल मार्केट भी अच्छा हो, बैलेंस ग्रोथ हो रहा हो, ठीक है, बैलेंस ग्रोथ का मतलब आपका एग्रीकल्चर भी डेवलप हो रहा है, इंडस्ट्री भी डेवलप हो रहा है, दूसरे भी जितने सेक्टर हैं दे आर गोइंग डेवलप हो रहे हैं, बट देर आर सम फ्लॉ इन हिज अप्रोच थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट, कहता है इसने इन चीज़ों पर जोर दिया है, इसके बावजूद भी इसकी थ्योरी या इसकी अप्रोच या इसके स्टाइल में जो है ना डेवलपमेंट से रिलेटेड चंद फ्लॉज हैं। नंबर वन, secular stagnation not inherent in capital accumulation. secular stagnation lows mein samjha raha hu refers to the state of no economic growth, yani refers to the state of no economic growth or negligible growth. isko kehte hain inherent, kya naam hai, secular stagnation. secular stagnation ka matlab ye hai ki is refer to the state ऑफ द इकानमी, मुल्क के वो हालात बता रहा है जिसमें नो इकनॉमिक ग्रोथ हो रहा हो या निगलिजिबल हो रहा हो, इकानमी इज ए स्टेगनेंट पोजिशन, सो सेकुलर स्टेगनेशन नॉट इनहेरेंट, मौरूसी नहीं है, इसके मुताबिक कहता है कि ये मौरूसी इनहेरेंट के मीन ये उसमें है, ये ऑटोमेटिकली आएगा, तो ये कहते हैं कि सेकुलर स्टेगनेशन नॉट इनहेरेंट इन कैपिटल एकोमोडेशन। सेकंड, माल्टस अरबूज the process of capital accumulation leads inherently to secular stagnation, yani upar jo humne bata diya ki secular stagnation kya hai, theek hai na, kehta hai ye iski capital accumulation iski taraf aayega, malta ji kehta hai this is a wrong notion, this is a wrong idea which arises from interpretation of Sage Law. उसने ये चीज़ Sage Law से अखज किया है, कहता है ये ठीक नहीं है, यानी Sage Law वही सप्लाई क्रिएट्स ऑन डिमांड, वो उसके मुखालिफ था, इफेक्ट डिमांड के पीछे था। फॉर माल्टस देर इज़ ए पॉसिबिलिटी ऑफ परमानेंट अंडर कंजम्पशन ऑफ आल कमोडिटीज, माल्टस की नज़रों में जो है ना अंडर कंजम्पशन इज़ ऑलवेज देयर फॉर ऑल द कमोडिटीज, अंडर कंजम्पशन को कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया, बट द फैक्ट इज दैट अंडर कंजम्पशन इज नॉट परमानेंट फिनोमेना बट ए टेम्पररी, कहते हैं ठीक है लेकिन ये अंडर कंजम्पशन जो है ये परमानेंट फिनोमेना नहीं है, ये चेंज होता रहता है, सो सेकुलर स्टेगनेशन, स्टेगनेशन मीन नॉट मूविंग, नॉट फ्लोरिंग, नॉट फ्लरिशिंग, इज नॉट इनहेरेंट in the process of capital accumulation, yani capital accumulation mein ye secular stagnation inherent nahi hai. negative, another view, criticism, sorry, negative view of capital accumulation. Malthus view that capital accumulation leads to inherently to secular stagnation is not correct from another angle, दूसरे जविये से भी, दूसरे वे से भी यह गलत है, secular stagnation. Actually, capital accumulation does not lead to reduction in demand for consumer goods and fall in profit. Capital accumulation does not lead reduction होगा demand, consumer goods की demand में और profit fall होगा, ये नहीं है. As capital accumulation increases, the share of wages and profits in aggregate income increases, so does the demand for consumer goods. Aggregate output या aggregate income, ये समझते ना, aggregate income क्या होता है, aggregate output पढ़े मैक्रो इकोनॉमिक्स में, हाँ, what is the aggregate output सर, टोटल प्रोडक्शन ऑफ अ कंट्री विद इन अ पीरियड ऑफ टाइम, बिल्कुल, टोटल प्रोडक्शन ऑफ गुड्स ऑफ सर्विसेज यूजिंग द अवेलेबल टेक्नोलॉजी एंड रिसोर्सेज इन अ पर्टिकुलर कंट्री, दैट इज कॉल्ड एग्रीगेट आउटपुट, ठीक है ना, अच्छा, इंग्लिश, सो डज द डिमांड फॉर कंज्यूमर गुड्स, डज ही गिव नेगेटिव व्यू फॉर प्रोसेस ऑफ कैपिटल एक्युमुलेशन. Commodity not exchange for commodities directly. Again, Malthus is denying Sage Law argues
that commodities are not exchanged for commodities, but they are exchanged for labor. के लेबर के लिए एक्सचेंज किया जाए, कमांडी फॉर कमांडीज नहीं, बार्टर सिस्टम की ये बात कर रहा है. इनफैक्ट लेबर इज नॉट करेक्ट मेजर ऑफ कमांडिटीज. इन रियल वर्ल्ड कमांडिटीज आर मेजर्ड बाय रियल प्राइसेस एंड नॉट बाय लेबर. कहते हैं कि रियल वर्ल्ड में कमांडिटी जो है ना वो लेबर से नहीं मेजर किया जाता है, बल्कि उनके प्राइसेस से मेजर किया जाता है. अच्छा, वन साइडेड सेविंग बेस, another criticism. Like Smith, Malthus had one-sided base of saving. He believed that it is only the landlords who save, but this is a wrong view because major source of saving in society is the income earners and not the profit earners. कहते हैं माल्थस की सीमत पे भी यही एतराज हुआ था, ठीक है ना. ये कहते हैं, ये कहते हैं कि सेविंग का एक हिस्सा लेता है, उसके मुताबिक लैंडलॉर्ड जो है ना दे आर इन ए पोजिशन टू सेव. लेकिन ये क्रिटिसाइज वाले कहते हैं कि भाई इट इज द इनकम अर्नर, जिसका इनकम ज्यादा होगा दे आर इन ए पोजिशन टू सेव मोर, ठीक है ना, नॉट द प्रॉफिट अर्नर. Achha, now we will discuss the Schumpeter theory. Joseph Alice Schumpeter, this is another theory. Joseph Alice Schumpeter first presented his theory of economic growth in the theory of economic development, published in German language, and later on its English version came in 1934. Theory, what is his theory? Schumpeter assumes perfect competitive economy, which is in stationary equilibrium. Stationary, हमने पढ़ लिया आपको, state that is not moving or can flourishing or progressing. Competitive, which is stationary equilibrium. This equilibrium is characterized by what Schumpeter terms the circular flow, which continues to repeat itself in the same manner year after year. Yani ye circulate karta hai, kehte circular flow hai, right, circular flow ki tarah, theek hai, jo behtar rehta hai year to year, similar to the circulation of blood in the animal organism. जिस तरह एनिमल ऑर्गेनिज्म में ब्लड चलता रहता है, ये ईयर वाइज इस तरह ये चलता रहता है ये. In the circular flow, the same products are produced every year in the same manner. For every supply, there awaits somewhere in the economic system a corresponding demand. उसके मुताबिक, यानी इस क्या नाम है Schumpeter के मुताबिक, ये उसके अपने अल्फाज हैं, फॉर एवरी सप्लाई वट एवर द कंट्री इज प्रोड्यूसिंग देयर अवेट्स समवेयर इन द इकोनॉमिक सिस्टम ए कॉरेस्पॉन्डिंग डिमांड, उसका डिमांड होगा. टू Schumpeter द सर्कुलर फ्लो इज अ स्ट्रीम, यानी उसके मुताबिक सर्कुलर फ्लो जो है ना इज अ स्ट्रीम है, नहर, that is fed from the continually flowing springs of labor, power and land, and flows in every economic plate into reservoir, which we call income, in order to be transformed into satisfaction of wants. kehta hai ye ek nehar ki maninge jisko jo hai na स्प्रिंग्स, फ्लोइंग स्प्रिंग्स ऑफ लेबर पावर लैंड फ्लो इन एवरी इकोनॉमिक पीरियड में, और ये रिजर्वर में जाते हैं, वापस जो है ना वो सर्कुलेट करते रहते हैं. रिजर्वर तो समझते ना आप? जी सर, जिसमें चीजें जखीरे जमा. नहीं, ये पानी की बात कर रहे हैं बेटा, पूल, लेक, पॉन्ड जो है, ठीक है ना. ये देखो ना बेटा, ये कहता है ना कि Schumpeter इज अ स्ट्रीम, नहर है, strength that is fed from the continually flowing springs of labor, power and land, and flow in every economic period into reservoir, which we call it income, in order to be transformed into satisfaction of wants. Acha, development according to him is spontaneous, yani volunteer, unforced, natural, spontaneous matlab natural, unforced, ठीक है ना,
volunteer ho, and discontinuous change in the channel of circular flow. Disturbance of equilibrium, which forever alters and displays the equilibrium state previously existing. कहते अगर इसमें कोई डिस वो आ गया क्या नाम चेंजेस आ गया दैट विल क्रिएट प्रॉब्लम फॉर द एग्जिस्टिंग इक्विलिब्रियम व्हिच वाज एग्जिस्टिंग प्रीवियसली अकॉर्डिंग टू हिम डेवलपमेंट कंसिस्ट इन कैरिंग आउट ऑफ न्यू कॉम्बिनेशन फॉर व्हिच पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट इन स्टेशनरी स्टेट इन अकॉर्डिंग टू हिम development consists mushtamil hai in carrying out new combinations for which possibility exists in stationary state mein bhi agar new combination kisi cheez ke bhi aapke paas ho then they can finish the kya naam hai wo stationary state new combination of cause hai ya new combination mein aggregate ho industries ho jisse bhi ab new yani technology introduce kar rahe ho aur ka tarike se kehta hai ye stationary state ko kaam karega now न्यू कॉम्बिनेशन कम्स अबाउट इन फॉर्म ऑफ इनोवेशन ये न्यू कॉम्बिनेशन जो है ना ये इनोवेशन के फॉर्म में आएंगे वो क्या है एन इनोवेशन कंसिस्ट ऑफ द इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू प्रोडक्ट कहता है अगर इनोवेशन उससे होगा उसके मुताबिक कहता है या आप न्यू प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हो कहता है ये उस स्टेशनरी स्टेट को ख़त्म करेगा न्यू कॉम्बिनेशन से न्यू कॉम्बिनेशन जो है ना डिपेंड करता है इनोवेशन पे और इनोवेशन कंसिस्ट करता है इन्हीं चीज़ों पे द इंट्रोडक्शन ऑफ ए न्यू प्रोडक्ट आया दे जो है ना वो मैन्युफैक्चर इंटरप्रेन्योर्स जो है ना वो न्यू प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं एक द इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू मेथड ऑफ प्रोडक्शन या अपने मेथड ऑफ प्रोडक्शन को वो चेंज कर रहे हैं या न्यू प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं या आपका अब जो प्रेजेंट जो प्रिवेलिंग मेथड है प्रोडक्शन उसको चेंज कर रहे हैं द ओपनिंग ऑफ न्यू मार्केट्स आर दे आर गोइंग टुवर्ड्स द न्यू मार्केट जो है ना वो कर रहे हैं इन्हीं चीज़ों के लिए द कॉन्सिक्वेंस ऑफ न्यू सोर्स ऑफ सप्लाई ऑफ रॉ मटीरियल एंड सेमी मैन्युफैक्चर गुड्स या वो नए जो है ना रॉ मटीरियल पैदा कर रहे हैं या सेमी मैन्युफैक्चर गुड्स ला रहे हैं ठीक है ना उसकी वजह से जो ना वो चेंज आ जाएगा द कैरिंग आउट ऑफ न्यू ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनी इंडस्ट्री या वो किसी ऑर्गेनाइजेशन का न्यू इंडस्ट्री का जो है ना वो न्यू ऑर्गेनाइजेशन ला रहे हैं जिससे जो है ना ये चेंजेस आएंगे इन शॉर्ट अकॉर्डिंग टू हिम यानी अकॉर्डिंग टू दिस पर्सन In short, according to him, it is the introduction of new products and continual improvement in the existing one that lead to development. कहते हैं short मुख्तसर बात ये है कि it is the या नया product को introduce करे या continual improvement जो already existing method of production है उनमें लाए they lead to development. Schumpeter assigns the role of innovator not to the capitalist but to the innovators entrepreneurs kehta hai the capitalist nahi entrepreneur jo hai na they are in a position of these innovations upar humne char panch jo baat bataye hain theek hai unme jo entrepreneur hai na they can do it the entrepreneur is not a man of an ordinary material ability कहता है ये एंटरप्रेन्योर जो है ना इज नॉट एन ऑर्डिनरी मैन द एंटरप्रेन्योर इज नॉट एन नॉट ए मैन ऑफ ऑर्डिनरी मटेरियल एबिलिटी बट वन हु इंट्रोड्यूस समथिंग एंटायरली न्यू कहता है उसके मुताबिक ये एंटरप्रेन्योर जो है ना ये आम आदमी नहीं है इसमें ये काबिलियत एबिलिटी है ये खूबी है he can introduce some new thing entirely new he does not provide the funds but directs their use kehta hai ye entrepreneur ki ye hai ki wo jo hai na wo fund provide nahi karta hai yani ye unki uski view hai kehta hai wo direct karta hai apne logon ko how to use the available funds the entrepreneur is motivated by the entrepreneur jo motivate hoga usme number 1 किस चीज़ से वो मोटिवेट होगा
they desire to found a private commercial kingdom. उसके ज़हन में होता है कि how I will build a private commercial kingdom, यानी बनाऊँ. They will to conquer and prove his superiority. कहते हैं वो अपने जो है ना चीज़ों को फतह करने के लिए, यानी और नए नए चीज़ें लाने के लिए और अपनी सुपेरिटी को दिखाने के लिए वो कोशिश में रहता है. The joy of creating, of getting things done, or simply exercising of one's energy. अच्छा, breaking of circular flow. Schumpeter model starts with the breaking up of circular flow with an innovation in form of new products by entrepreneurs for the purpose of earning profits. With the breaking of the circular flow, with the innovation in the form of new products by entrepreneur for the purpose of earning profits. In order to break the circular flow, the innovating entrepreneurs are financed by bank credit expansion. In order to break the circular flow, usko paise chahiye, he will finance through bank credit expansion. Since investment in innovation is risky, yani innovation mein jo hai na investment karna ye risky hota hai, they must pay interest on it, kyunki is pe ye interest dete hain. Once the new innovation becomes the successful and profitable, jab ek dafa inka ye innovation jo hai kamyab ho aur munafa bash ho, other entrepreneurs will फॉलो इट. इसको दूसरा एंटरप्रेन्योर भी अडॉप्ट करेंगे. इनोवेशन इन वन फील्ड मे इंड्यूस अदर इनोवेशन इन रिलेटेड फील्ड. कहते हैं इनोवेशन एक फील्ड में वो इंड्यूस करते हैं दूसरे इनोवेशन के इसी रिलेटेड फील्ड में. मसलन ये नीचे बता रहा है, the emergence of motor car industry may in turn stimulate a wave of new investment in construction of highways, rubbers and tires and petroleum products. Kehta hai jab ek motor car industry develop ho jaye, usse related cheeze, maslan kehta hai highway develop hona, maslan rubber aur tire ki industry develop hona ya petroleum product develop hona, जो भी कहता है उससे, यानी इनोवेशन में अगर ये कामयाब हो गया उससे रिलेटेड दूसरे चीज़ें जो है ना दूसरे एंटरप्रेन्योर डेवलप करें. जिस तरह इसने एक मिसाल दिया कि मोटर कार जो है ना अगर इंडस्ट्री डेवलप हो गया उससे रिलेटेड उससे क्या रिलेटेड है, मोटर हाईवे डेवलप हो जाएंगे, रबल और टेयर के कारखाने उसमें आएंगे, पेट्रोलियम प्रोडक्ट उससे और भी जिन जो भी उससे रिलेटेड चीज़ें वो आगे आ जाएंगे. अच्छा, क्रिटिसिज्म ऑफ द थ्योरी, उसकी थ्योरी पे क्रिटिसिज्म. अच्छा, नंबर वन, द इंटायर प्रोसेस ऑफ शुम्पीटर थ्योरी इज बेस्ड ऑन द इनोवेटर्स होम ही रिगार्ड्स एन आइडियल पर्सन. इसका सारा डेवलपमेंट वर्क जो है ना इनोवेटर पे डिपेंड करता है, क्योंकि उसके आइडियल पर्सन जो है ना वो इनोवेटर है. Such person were to be found in the 18th and 19th centuries. ये कहते हैं कि ये 18th and 19th century की बात है. At that time, innovations were made by entrepreneurs or inventors. उस जमाने में जो है ना इन्वेंशन जो किया जाता है या इंटरप्रेन्योर करता है या इनोवेटर करता था. But now all the innovation form part of the function of the start company. अब कहते हैं ये जितना भी innovation है ये एक function है जो stock company जो है ना, यानी those who are busy in the production of goods and services, यानी stock companies होते हैं, ये इनका एक function है, इनका एक हिस्सा है innovation. पहले वो तो सेपरेट ट्रीट करते थे 19th सेंचुरी में, वो इनोवेटर आइडियल पर्सन कहता है. ये अब कहता है कि भाई ये जो इनोवेशन है इट कम फ्रॉम द जायंट स्टॉक कंपनी, इट इज वन ऑफ द फंक्शन ऑफ द जायंट स्टॉक कंपनी. इनोवेशन आर रिगार्डेड एज द रूटीन ऑफ द इंडस्ट्रियल कंसर्न्स एंड डू नॉट रिक्वायर इनोवेटर एज सच. कहता है ये तो उनका रूटीन की ड्यूटी है टू क्रिएट न्यू थिंग्स,
जो है ना उसमें अपने प्रोडक्शन में रिलेटेड जो है ना, चाहे एग्रीकल्चर हो, इंडस्ट्रीज हो और सेक्टर हो, जिससे रिलेटेड जो है ना वो चेंजेस लाए, आगे बढ़ाएं, प्रोडक्शन ज्यादा करके। कहता है ये तो उनका रूटीन का वर्क है आजकल, जाए इसका कम नहीं है। कहता है सच अलाइदा इनोवेटर की जरूरत नहीं है। सेकंड, अकॉर्डिंग टू शूमपीटर, इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज द रिजल्ट ऑफ साइक्लिक प्रोसेस। कहता है शूमपीटर के मुताबिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है ना वो साइक्लिक प्रोसेस है। साइक्लिक प्रोसेस समझ रहा हूँ। यस सर, अभी जो कंटिन्यूअस चलता रहता है। नहीं नहीं बेटा, वो हमने पढ़ा था ना, याद है वो साइक्लिक प्रोसेस जो हमने हमने नहीं डिस्कस किया था अभी, जो सुबह एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स में याद है, साइक्लिक प्रोसेस, साइकिल जो होते हैं अप्स डाउन जो आते हैं, याद है आपको, वो क्या नाम है, एक्सपेंशन हो गया, कंट्रैक्शन हो गया। यस सर, यस सर। हाँ बेटा, ये वही चीज़ उसकी तरफ, स्टेजेस जो होती है, स्टेजेस जो होते हैं। खुश रहे बेटा। द डाउन स्विंग्स एंड अप स्विंग्स आर नॉट एसेंशियल फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट। कहते हैं ये उनकी क्रिटिसिज्म वाले है, कहते हैं कि जो अप एंड डाउन स्विंग जो आते हैं ये नॉट एसेंशियल है फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट। के एस नर्क्स, दिस अनदर इकोनॉमिस्ट राइट, हैज पॉइंटेड आउट इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज रिलेटेड टू कंटिन्यूस चेंज। कहते हैं नर्क्स के मुताबिक कहता है कि ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है ना ये कंटिन्यूस चेंजेस से आता है। शूमपीटर कंटेंशन that cyclic changes are due to innovation is also not correct. Schumpeter ki jo rai contention irada that cyclic changes are due to the innovation sath is not correct. As a matter of fact, cyclic fluctuation jo up and down aate hain, fluctuation ठीक है economy में, जिस तरह आप कह रहे हैं कि वो चार stages जो हैं, may be due to psychological, natural and financial crisis। यानी हमने सुबह उसके बारे में हमने discuss किया था, कहते हैं कि भाई economy में ups and down आते हैं, psychological factors में आते हैं, natural factors में आता है, उसमें financial crisis आते हैं, जिन पांच under consumption theory हमने पढ़ा था investment, जो कहते हैं ये इससे related है। अच्छा, again Schumpeter regards innovation is the main cause of economic development, but this is far from the reality because economic development not only depend on innovation but also many economic and social change. Kehta hai Schumpeter innovation ko main cause of economic development, kehta hai innovation, but this is far from the reality, your life is your reality, because economic development सिर्फ इनोवेशन पर डिपेंड नहीं करता है, इस रिलेटेड सो मेनी इकोनॉमिक एंड सोशल चेंजेस जो सोसाइटी में आते हैं, इकोनॉमिक्स हो या सोशल हो, उससे रिलेटेड के लिए डेवलपमेंट उसी साथ है। शूमपीटर गिव्स टू मच इम्पोर्टेंस टू बैंक क्रेडिट इन हिज थ्योरी। शूमपीटर कहता है कि वो अपने इंपॉर्टेंस बैंक क्रेडिट को देता है, कहता है उसने इससे पहले मैंने पढ़ लिया कि भाई इन ऑर्डर टू फाइनेंस हिज इनोवेशन आर या एंटरप्रेन्योर जो है ना उसको बैंक क्रेडिट की जरूरत होता है। अपनी थ्योरी में बैंक क्रेडिट मे बी इम्पॉर्टेंट इन शॉर्ट रन, इस पर जो क्रिटिसाइज करते हैं वो कहते हैं कि बैंक क्रेडिट मे बी इम्पॉर्टेंट इन शॉर्ट रन व्हेन इंडस्ट्रीज कंसर्न गेट क्रेडिट फैसिलिटीज फ्रॉम द बैंक। कहते हैं कि ये जो क्रेडिट बैंक से लेते हैं इट मे बी फॉर अ शॉर्ट रन, जो किसी पर्पस के लिए जो है इनोवेशन के लिए, इस पर शॉर्ट रन फ्रॉम अ शॉर्ट रन, बट इन द लॉन्ग